उम्मीद करता हूँ कि ठीक भी हो गया और हम भी ठीक हूँ। और अभी हम लंच की तैयारी कर रही है और लौकी बना रहे हैं। लंच में ये पील अप कर रही हूँ और सबको बहुत अच्छी लगती है इसकी सब्जी। तो ये सब्जी, लौकी की सब्जी बहुत अच्छी होती है हेल्थ के लिए। और ये बच्चे घर में होते हैं तो बाहर से कुछ नहीं मंगवाते थे, और ये सब्जी बच्चों के लिए अच्छे है और मैं उसको खिलाती हूँ। और वैसे भी सब कुछ नहीं मिलते बस आजकल दिनों में। और अल्लाह सबको खैरियत से रखे और आमीन सुम आमीन। और ये जो आफत आए तो ये जल्दी से जल्दी ठीक होगी। और ये मैं फ्रिज में बस ये पड़ा था। और चिकन भी बनाती हूँ, लेकिन रोज़ रोज़ चिकन भी अच्छी नहीं होती और सब्ज़ी अच्छे होते हैं हेल्थ के लिए। और आज हमारी बुखार भी है और तबीयत भी ठीक नहीं है, इसलिए ऐसे मतलब बोलती हूँ और थोड़ी सी परेशान भी हूँ। तो ये अभी हम रोटी भी बना रही है और कुकर में जल्दी बनती है कि जल्दी काम हो सकते हैं और काम भी हो सकते हैं। और कुकर में जल्दी बनती है। और इसमें टमाटर भी मैंने काटा और अभी टमाटर काट रही हूँ, गाजर भी काट रही हूँ। और मैंने कहा चलो गाजर डालो ना, इसके मीठा मीठा हो जाते, थोड़ा सा अच्छा लगता है। और मुझे येलो गाजर बहुत अच्छे लगते हैं। और ये मैंने डाला कुकर में और अभी जल्दी बनते हैं। वैसे ये कुकर के बगैर भी जल्दी बनते हैं, लौकी है, लेकिन इसमें बहुत जल्दी बनते हैं। और गाजर भी था तो इसलिए। तो इसमें हल्दी डाला मैंने और अजवाइन डाला और नमक डाला और चिकन पाउडर भी डाला। और ये भी कलवंजी डालती हूँ और टमाटर। और मैंने पानी थोड़ा सा डाला। और फिर मैंने ढक्कन रख दी। और अभी मैं रोटी बना रही हूँ, रोटी की तैयारी कर रही हूँ। वैसे बाहर से रोटी भी नहीं मंगवा सकते और करके रोटी अच्छे होते हैं। तो
तो ये रोटी गैस के, ये चपाती के लिए एक स्टैंड मिलते हैं, इसमें रोटी नहीं जलते, जो मुझे अच्छे लगते हैं ना, कि गैस पे रोटी रखते हैं और गैस पे मतलब तवा निकाल के ना गैस पर, तो मुझे अच्छे लगते हैं, लेकिन थोड़े से जल जाते हैं इसमें। इधर हम घी लगाते हैं रोटी में, बड़ा अच्छा लगते हैं। और ये अब हम सफाई कर रहे हो, जो छिलके वगैरह सब्जी की थे, और देखो ये जो निशान पड़ गई ना मेज पे, तो अभी हम साफ करेंगे। ये बर्तन दिन में जमा हो गए और ये अभी हम धो रहे हैं, और इससे पहले भी धोए, लेकिन बर्तन खत्म नहीं होते। और अभी हमको खाना भी बनाना है, आटा भी गूंदना है, और बच्चों के लिए कुछ स्नैक भी बनाना है। तो बर्तन धो रहे हैं। तो मैं साथ साथ बर्तन भी धो रही हूँ, और तो जल्दी जल्दी भी, ज़्यादा नहीं जमा होते ना, जल्दी ख़त्म होते हैं। और साथ में अपने बेटे से बात भी कर रही हूँ, वो हंसी मजाक करते हैं ना मेरे साथ। और अभी हम ग्रीन वॉइस ओवर कर रहे हैं थोड़े से, सॉरी, मैं ग्रीन टी पी रही हूँ ना, और 4 घंटे हो गए एडिटिंग करना। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक कर लो, और हमको कमेंट कर लो, और हमारा सपोर्ट कर लो। और हमारा एक चैनल था, और वो भी 9 महीने थे, और रेशम खान के नाम से। और तो वो मेरी बेटी की थी, लेकिन मैं भी साथ में थी, और वो भी 8 महीने हो गए, वो नहीं चला। और प्लीज़ हमारी सपोर्ट कर लो। और अभी हम, ये दूसरा चैनल है मेरे, और मेरे मेहनत को थोड़ा सा देखो कि मैं कितनी मेहनत कर रही हूँ, और मेरी सपोर्ट कर लो प्लीज़। तो वैसे हम तो घर में मेड नहीं रखते, और सभी कहते हैं कि तुम इतना काम करते हो, उम्र भी हो गई तुम्हारी इतनी, और इतनी काम, फिर मेरे कमर भी इतनी दर्द कर रहे बाद में, और 3-3 टेबलेट खा रही हूँ दिन में, लेकिन फिर भी काम कर रही हूँ। और ये अलमारी में मेरे बर्तन रख दिए, और तुम लोग भी ना अपना काम खुद ही कर लो, अच्छा लगता है, इससे अच्छा सेहत बनते हैं। तो अब हम चावल बना रही है, और बेटी के लिए पकौड़ा ब्रेड भी बना रहे हैं, क्योंकि छुट्टी है और बच्चे भी घर में तंग आ गए। तो अब हम चावल बना रहे हैं। तो हम आलू पुलाव बना रही है, और इधर मैं आलू काट रही हूँ। मुझे आलू पुलाव बहुत पसंद है, और बच्चों को भी बहुत पसंद है। चिकन से मुझे ज़्यादा आलू पुलाव बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप लोग भी कभी कभी बनाया करो। और मटर पुलाव मुझे इतने अच्छे लगते नहीं हैं, और वो तो बहुत ज़्यादा बनते हैं हर किसी के घर में। और ये मैं प्याज काट रही हूँ, और मैं ऐसे ही, मुझे आदत है, मैं वो बस हाथ से मैं, मुझे अच्छे लगते हैं। स्लाइसर भी है और सब कुछ है, ब्लेंडर भी है। और तो अभी हम कैमरे को देख रहा था ना, तो अजीब सा लगता है। मैं कभी कभी कैमरा ऑन भी नहीं करते, मैं वीडियो कराती हूँ। और फिर मुझे इतनी हंसी आ गई, मुझे बहुत हंसी लगती, बस हंसी आ जाते हैं ना, तो फिर कंट्रोल नहीं होते। और ये अम, हम इसमें ना वो डाल रही, नमक डाल रही हूँ।
प्याज थोड़ा सा हो गई गोल्डन। और ये हम इसमें चावल डाल रही हूँ। और ये मैंने आधा घंटे पहले भिगो कर रखी थी। और ये सेरा चावल है और ये बहुत लंबी लंबी बनते हैं। आप लोग भी ऐसे कर लो और बहुत अच्छे बनते हैं। और ये हम पानी डाल रही हैं चावल में। चावल भिगो के रखते हैं तो उसमें थोड़ा सा पानी लगते है। मतलब मैंने 2 गिलास चावल भिगो के रखे तो मुझे 4 गिलास पानी डालनी पड़ती हैं। तो ये हम बेसन के पकोड़े बना रहे हैं, मतलब ब्रेड पकोड़ा। तो इसमें हम डालते हैं ये मसाले। ब्रेड पकोड़े में इतनी चीज़ें नहीं डालती। रेड चिली पाउडर ये मैंने डाला और ये चिकन पाउडर डाला। एक थोड़ी सी अजवाइन डाला। और ये मेरे चॉप की हुई टमाटर और एक टमाटर और एक प्याज है। ये मैंने डाली। तो इसमें ना मैंने टमाटर और प्याज भी चॉप किए हुए डाली। और अब नमक डाल रही हूँ। फोकस ही नहीं करती कैमरा। ये मैंने 1 चम्मच नमक डाला। एक और थोड़ा 1 हाफ। और इसमें सूखी मेथी भी डाल दी थोड़ी सी। तो ये हम बेसन में डाल रही हूँ ना नमक। और मेथी मैंने डाला, खुश्क मेथी। और लाल मिर्च भी डाला। तो ये हम ना पानी डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा करके, वरना बेसन बहुत पतला हो जाएगा। और ब्रेड पकौड़ा मैंने बनाया, अभी मुंह में पानी आ गई बस बटा में। तो हम कह रहे थे कि दोबारा बना लो, लेकिन थोड़ा सा ना वो है ना, हेवी होते हैं और थोड़ा तेल तेल वाला चीज़ें है। और मैं आप लोगों से एक बात करती, प्लीज़ आप लोग मेरे थोड़ा हेल्प कर लो ना। एक बात करती हूँ मैं कि प्लीज़ हमारे बाल बहुत कमज़ोर है और हमारे बाल बहुत गिरते हैं ना, तो हमारे बालों के लिए कुछ बताओ ना। मैंने प्याज की पानी भी लगाया और मेरे बाल बहुत अच्छे थे, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा मैं बीमार पड़ती हूँ रोज़ रोज़ ना, तो मेरे बाल बिल्कुल चले गए और मतलब मेरे बाल गिरते हैं। और ये अब हम ब्रेड को काट रही हूँ। और ये अब ब्रेड निकाला मैंने। और ये फ्रेश ब्रेड है, बहुत अच्छे। और ऐसे ट्रायंगल शेप में ना काट रही हूँ। और फिर इतनी क्रिस्पी क्रिस्पी बन गए। और ये सीटी भी बज गई कुकर की। तो ये भी हो गई। और ये हम तकरीबन मेरे 6 ब्रेड था और
ये मतलब हम 4-5 के लिए काफ़ी थी। और मैंने भी एक पीस खाया और बहुत टेस्टी था। और ये हमको थोड़ा गुस्सा आ गई ना मेरी बेटी ने थोड़ी शरारत की, तो मैं उसमें थोड़ी सी उसको ना डांट रही हूँ। और ये ब्रेड में डीप कर रही हूँ इसमें, और फिर ये फ्राई हो गई और बहुत अच्छी थी। और मैंने इसमें वो भी डाला ना, मैंने चॉप चॉप करवाया, तो मुझे बोलने की आदत है इसमें मैंने प्याज टमाटर भी डाला। तो ये अब हम ना ये पकोड़ा ब्रेड में कभी कभी बना रही हूँ, रमज़ान में ख़ासकर इंशाल्लाह मैं ज़रूर बनाती हूँ। और मैं रमज़ान में तो बहुत सारी चीज़ें बनाती हूँ, और इतनी ज़्यादा है कि अल्हम्दुलिल्लाह के बहुत ज़्यादा स्नैक बनाती हूँ। और ये हमने हम कभी चीज़ भी इसमें डालती हूँ, और चीज़ पकोड़ा ब्रेड, और कभी चिकन भी, और आलू, और ऐसे टमाटर प्याज भी। और ये बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी था और बहुत अच्छे बनते हैं। और ये ब्रेड से मैं रोल भी बनाती हूँ कभी कभी, चिकन रोल, और बहुत अच्छे बनते हैं और बहुत इजी है। और ये बन गई, और मैं मेरी बेटी को भूख लगी थी, और मेरी बेटी कुछ और नहीं खाते, तो ये निगट्स और फ्रेंच फ्राइज, पिज़्ज़ा, केएफसी, ये चीज़ ही खाते हैं। और ये पकोड़ा ब्रेड तो आजकल तो सब कुछ बंद है ना, तो मैंने पकोड़ा ब्रेड बनाया और बहुत अच्छी थी। और अभी ना सुबह 7 हो गए, मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, और अभी ये जो परिंदों की आवाज़ें आ रही है सुबह सुबह बहुत अच्छे लगते हैं। और अभी छुट्टियां है ना, तो मैं टाइम भी वो हो गई ना कि मैं सुबह सुबह टाइम भी चेंज हो गई, तो मैं सुबह 8-9 बजे नाश्ता बनाती हूँ और फिर सो जाती हूँ। और ये अभी परिंदों की इतनी आवाज़ें आ गई है, और ये मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। ये ब्रेड दूसरी दफ़ा भी मैंने डाला, और ये भी मैं सर्व कर रही हूँ, ये भी हो गई। और ब्रेड को ज़्यादा ना वो कर लो ना कि बेसन में फिर टूट जाते हैं। ये ब्रेड पकौड़ा हमने बनाया अभी। देखो ये सारे बन गई, और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत टेस्टी थी, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये दही भी थे साथ में, और मेरे दही से मुझे केचप पसंद नहीं, पता नहीं क्यों। केचप और पेप्सी मैं कभी भी नहीं पेप्सी पीती, और ना केचप खाती हूँ। जितनी भी मतलब कभी कभी केचप में सालन में भी डालती हूँ, लेकिन इसे नहीं खाते। और बच्चे तो हमारा बेटा है छोटा, वो तो केचप के से बगैर कुछ भी एक नवाला भी अंदर नहीं करती। और ये मैं जल्दी जल्दी कुकर को धो रही हूँ कि इसमें मुझे आलू उबालना है, कि मुझे कल चाट बनाना है। और देखो ये इतनी बर्तन फिर से जमा हो गए, और ये भी आलू में डाल रही हूँ। तो ये तो अब हम आटा बना रही हो साथ में, और इतनी काम मैंने की, और अभी तक मैं सोई नहीं थी, और सुबह के 7 बज गई देखो।
तो कितनी मेहनत का काम है यूट्यूब में। और अम, ये मैं आटे में मैंने नमक डाला और थोड़ा तेल डाला, और ये आटा मैं बना रही हूँ थोड़ा सा सख्त आटा। और मीठी भी डाल, खुश मीठी में हर चीज़ में डालती हूँ। और ये थिक वाला आटा मैंने बनाया कि पूड़ी भी बनानी है ना मुझे कल, इंशाल्लाह। तो ये आटा बन गई, और ये मैं फ्रिज में रखते हुए 2 टाइम हो जाते हैं। और बच्चे तो ज़्यादातर स्नैक्स वगैरह खा रहे हैं, और मैं तो अपने लिए एक दो चपाती बनाती हूँ। और ये मैं उसके बाद में ना, इतना सारा काम था कि मेरे पाँव भी ना इतनी दर्द कर रही है अभी। और ये मैं सफाई कर रही हूँ, और ये वैसे पोछा भी लगाती हूँ ना सुबह सुबह। तो अभी तो साहब, फिर इसके बाद मैंने ये टिक्का बना रही थी ना, तो तो मेरा बेटा ना, वो जिम वगैरह करते हैं ना, तो वे तो उससे तो खुद अपने लिए वे खुद भी बनाते हैं, और हमको कुछ नहीं कहते, बहुत अच्छे हो। लेकिन कभी कभी मैं भी बनाती हूँ। और ये मैंने इसके लिए माइक्रोवन में रख दी कि ये बाद में खाएंगे। और उसके बाद देखो मेरे काम देखो। आप लोग हैरान हो गए, अनलिमिटेड काम कर रही हूँ मैं। ये मैं अपने लिए जूस भी निकाला, और इसके वीडियो मैंने नहीं रिकॉर्ड की। और वीडियो थोड़ा सा मैं जल्दी जल्दी में था। और ये आलू भी छील रही हूँ और जूस भी पी रही हूँ, माशाल्लाह। तो यही था मेरे आज के डे के ब्लॉग। और अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, और बेल आइकन के बटन दबा लो, और फिर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी, और आप हमारी वीडियो अच्छी तरह से देख लेंगे। और ये मैंने कभी कभी हाथ से भी, कभी छुरी से भी आलू छील रही हूँ कि ये हमें इंशाल्लाह चाट बनाना है कल। और मुझे ये चटपटी चीज़ें बहुत अच्छे लगते हैं सच में। और ये मैं अपने बेटे से बात कर रही हूँ, टीवी भी देख रही हूँ, साथ साथ में ये भी इंजॉय कर रही हूँ। ये खतरनाक चीज। साथ साथ में खतरों की खिलाड़ी भी बन गई। इतने काम करने के बाद भी। और मैंने चावल के साथ रायता भी बना लिया, सैलेड भी बना रही हूँ। और ये गाजर है, गाजर वैसे अच्छे होते हैं ना, तो ये मैं सैलेड भी काट रही हूँ कि बेटे भी खाएंगे, हम भी खाएंगे। और
तो ये हम रात के खाने में वो जो चावल जो मैंने बनाए ना डिनर में, तो डिनर में वो मैं अपनी बेटी को भी दे रही है और मुझे भी थोड़े हल्की वल्की भूख लग रही, इसलिए मैंने 11 बजे तो मैंने चाय पी ली दूध वाला, और साथ में थोड़ा स्नैक भी था। और ये कड़ी भी टमाटर की कड़ी है और ये बहुत टेस्टी होते हैं और इससे चावल का जो जायका दुगना करते हैं और बहुत टेस्टी होते हैं। और मैं कड़ी मुझे बहुत पसंद है, टमाटर की कड़ी। और ये मैं दही डाल रही हूँ। और आप लोग को अगर अच्छे लगे मेरी वीडियो तो हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लो, उम्मीद करता हूँ।